एक दिन के बच्चे को एक दिन का बच्चा देने तक का मुकम्मल 2 साल का साइकिल दोस्तों समझ लें कि सबसे पहले आपने उसको अच्छे तरीके से बोला पिला देना है, अच्छे तरीके से सफाई करनी है, नीचे ट्रॉली डाल दें ताकि उसका टेम्परेचर अच्छे तरीके से रहे। मेडिकेशन में आपने ये इंजेक्शन उसको लगा देने हैं, विटामिन ए डी, ब्यूटालैक्स, इमिजोल। वैक्सीनेशन में आपने FMDH, फ्लूसेल और ये वैक्सीनेशन करा देनी है। चिचड़ों के लिए, अंदरूनी कीड़ों के लिए ये दवाइयां। वंडा आपने 8 दिन से लेके 6 माह तक जो देना है वो ये वाला है। वंडा जो आपने 6 माह से 18 माह तक देना है, प्रेग्नेंट होकर बच्चा देने तक, वो आपने ये वाला देना है। उसके बाद दोस्तों पहले माह आपने उसको उसके बॉडी वेट का 10 से 15% जो वो दूध देना है। दूसरे माह भी ऐसा ही करना है। तीसरे माह आपने दूध हल्का हल्का कम करके उसका जो है वो वंडा शुरू कर देना है। चौथे माह 1.5 किलो वंडा रोजाना, 5वें माह 2 किलो वंडा रोजाना, 6वें माह 3 किलो वंडा रोजाना, 7वें माह 10 किलो साइलेज के साथ आपने 3 किलो वंडा देना। 8 से 15 माह में दोस्तों आपने जितना साइलेज सब्ज चारा खा ले उसके साथ आपने 3.5 किलो जो है वो वंडा देना और 50